नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार। मेरे आयुर्वेदिक इलाज 100% सटीक इलाज, घरेलू इलाज आयुर्वेदिक से देखिए मेरी वीडियो। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार आज आपके लिए नई वीडियो लेकर आया हूं। अपने चैनल के माध्यम से मैं आपको बताने जा रहा हूं आयुर्वेदिक उपचार, घरेलू उपाय जो आप घर पर ही करेंगे और आप स्वस्थ रहेंगे। ये उपाय है उन लोगों के लिए जैसे कि ये आमतौर पर सभी को होती है हिचकी। जो हिचकी आती है खाने के दौरान भी आती है, और जैसे कि आपको भूख लगी है तब भी हिचकी शुरू हो जाती है। और हिचकी का मैं एक घरेलू उपाय आपको बताने जा रहा हूं जो आप घर पर ही करेंगे और आपको हिचकी आना बंद हो जाएगी, नहीं आएगी हिचकी। इसमें आपको लेना है 2 चम्मच प्याज का रस और 2 चम्मच इसमें मिला लीजिए आप शहद। इनको मिक्स कर लीजिए और एक चटनी बन जाएगी आपकी, और इसको आप चाटिए। जैसे ही आप 4-5 बार चाटेंगे, आपकी जो हिचकी है जो बार बार आ रही है, कंटिन्यू चल रही है आपकी हिचकी, तो ये आपकी हिचकी जो है तुरंत बंद हो जाएगी। और तुरंत बंद होएगी 5-6 बार चाटने पर ही। और ये बिल्कुल सटीक उपाय है, इसको आप घर पर कीजिए और स्वस्थ रहिए। और इसी के साथ मैं वीडियो समाप्त करता हूं। अब मैं आपसे आज्ञा चाहूंगा। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए, मैं आपको जवाब दूंगा। देखिए मेरे आयुर्वेदिक इलाज, घरेलू उपाय, सटीक इलाज 100% आपके लिए।